विश्व के कोने कोने में YouTube के माध्यम से हमसे गुरु मंत्र लेकर वैदिक परंपरा में आगे बढ़ने वाले मेरे प्रिय शिष्यों, सज्जन और सन्नारी, चलिए आज हम आपको कुछ विशेष शब्दों के विषय में बताएंगे जिनका अर्थ अंदरूनी तौर पर समझने में कठिनता होती है, जैसे कि ईर्ष्या। अब दूसरों की उन्नति देखकर हमारे मन में जो भाव उत्पन्न होता है वही तो ईर्ष्या है। हमारे आसपास के लोग जब काफ़ी प्रगति कर लेते हैं, हमने भले प्रगति की है लेकिन उनकी प्रगति देखकर जो हमारे मन में भाव आता है उसी को ईर्ष्या कहते हैं। अपवित्रता, बाहर और भीतर की अशुद्धि को अपवित्रता कहते हैं। चोरी, मन से छिपाना, वाणी से यथार्थ कहना और शरीर से दूसरे की वस्तु उसके बिना जानकारी में ग्रहण करना, यही तो चोरी है। निर्लज्जता, शास्त्र विरुद्ध कार्यों में भी लज्जित न होना, यही निर्लज्जता है। दंभ, पाखंड, दिखावापन, बगुला भक्ति, अधर्ममय जीवन, यही तो दंभ है। पर आजीविका विनाश, दूसरों की न्याय संगत जो आजीविका है उसका नाश करना। शत्रुता, मन से बैर करना, शरीर वाणी से बैर करना और दुश्मनों के विनाश के विषय में सोचना, यही तो वैरता है। मित्र, तो भूतोपासना, भूतों की उपासना, यानी कि भूत प्रेत पिशाच डाकनी शाकनी की उपासना करना, यही तो भूतोपासना है। ऐसे अनेक प्रकार के शब्द हैं जो जीवन में प्रचलित हैं, लेकिन उनका अंदर का जो सत्य है उसे पहचानने में हमें देरी हो जाती है। असत्य भाषा, झूठ बोलना, पर निंदा, पराई निंदा करना, कटु वचन, कड़वा बोलना और गाली गलौज करना, शब्दों का दुरुपयोग करना, यही तो कटु वचन है। चुगली, कोई भी बात किसी के विषय में इधर उधर से जोड़कर अगर हम कहते हैं वो चुगली है। वाचालता, व्यर्थ बकवास करना, फालतू की बातों को करना, यही तो वाचालपन है। मिथ्या आश्वासन, झूठा भरोसा देना और फिर उस भरोसे को तोड़ देना। शपथ खाना या किसी भी झूठी बात को सत्य साबित करने के लिए हम जो कसम खाते हैं, भगवान की कसम, राम की कसम, माँ की कसम, बहन की कसम, भाई की कसम, ये सारी जो कस्में हैं इससे बहुत नुकसान होता है। हमें कभी भी ऐसी शपथ नहीं लेनी चाहिए। ईश्वर, गुरु, शास्त्र की निंदा करना, परम तत्व परमात्मा के विषय में न जानते हुए जब हम कुछ निंदा करने लगते हैं, वही तो बेकार की चीज। ऐसे ही दिव्य बातें जानने के लिए चैनल सब्सक्राइबर करो, लाइक करो, और अगर आप हमारे से कुछ पूछना चाहते हैं तो 9825200108 पर फ़ोन करके पूछ लीजिए। जय भोले, अपना ध्यान रखो।